सो गाइस वेलकम टू मीट्स ऑडियो एम्पलीफायर सर्किट। तो गाइस देख सकते हैं अपनी टोन कंट्रोल कंप्लीट है 8 ट्रांजिस्टर की। और 8 ट्रांजिस्टर की टोन कंट्रोल आपने यूट्यूब पे शायद ही देखी होगी। चैनल पे आपको एडवांस और कुछ अलग ही तरह की सर्किट मिलेगी देखने को, टोन कंट्रोल और सबवूफर फिल्टर और क्रॉसओवर। तो अदर कंट्री बोल सकते हैं ताइवान, थाईलैंड और इंडोनेशिया, जकार्ता, यही सब कंट्री की ये सर्किट है। मैं आपको इस टोन कंट्रोल की साउंड टेस्टिंग दूंगा, साथ ही साथ इसकी एडिशनल इन्फॉर्मेशन भी दूंगा। ये बैलेंस है, ये ट्रेवल है यानी कि हाई फ्रीक्वेंसी, ये मिड है और ये मिड बेस है, ये फिर बेस है और ये एक्स्ट्रा बेस है और ये मास्टर है। तो मैं यहाँ पे इस ब्लूटूथ का यूज कर रहा हूँ इसमें इनपुट देने के लिए, सिग्नल इनपुट देने के लिए ऑडियो की। और चलिए थोड़ी सी मैं आपको सॉन्ग सुना देता हूँ। तो मैं यहाँ पे आपको जानकारी दे दूँ फ्रेंड्स कि ये जो सर्किट है ये पैरामेट्रिक जो टोन कंट्रोल है उसी के ऊपर बेस्ड है। तो पैरामेट्रिक में होता ये है फ्रेंड्स कि एक पोटेंशियोमीटर दूसरे पोटेंशियोमीटर के ऊपर डिपेंड करता है। तो सभी पोटेंशियोमीटर को आपको ट्यून करना होगा अपने हिसाब से, कैसे आप साउंड चाहते हैं। तो यहाँ पे आप जो है इन दोनों को अगर फुल्ली इसको घुमा देते हैं तो आपको बेस जो है सबवूफर फिल्टर की बेस की तरफ बेस मिलेगा आपको स्पीकर पे। तो हो सकता है आपका स्पीकर डैमेज भी हो जाए, बहुत ज़्यादा आप बढ़ा देते हैं तो आपकी स्पीकर जो है डैमेज हो सकती है। तो अगर आप पावर एम्पलीफायर का यूज़ करें तो आपकी स्पीकर डैमेज होने का चांस है इन दोनों पोटेंशियोमीटर को आप अगर फुल कर देते हैं तो। ये एक्स्ट्रा बेस है, ये बेस है। तो चलिए मैं थोड़ी सी साउंड आपको सुना देता हूँ। और एडिटिंग प्रोसेस में है इसकी पीडीएफ, जैसे ही कंप्लीट होगी मैं आप सभी के लिए अवेलेबल करा दूँगा। और आप निश्चिंत रहें क्योंकि पीडीएफ तो आने ही वाली है और सिर्फ मेरे चैनल पे मिलेगी आपको पीडीएफ इसकी, और कहीं पे भी नहीं मिलेगी। और इस टोन कंट्रोल में आप प्योर बूफर की जो साउंड है वो ले सकते हैं। अगर आप इससे बूफर चलाना चाहते हैं वो भी चला सकते हैं। मतलब इसमें आपको ऑल इन वन सर्किट है ये। और ये थोड़ी सी पैरामेट्रिक है तो आप इसमें समझ सकते हैं। थोड़ी सी पैरामेट्रिक की ये एक कमजोरी होती है कि थोड़ी सी मतलब एक पोटेंशियोमीटर दूसरे पोटेंशियोमीटर पे निर्भर करता है पैरामेट्रिक टोन कंट्रोल में। आपने अगर पैरामेट्रिक यूज़ किया है इससे पहले तो आप समझ पाएंगे। यहाँ पे आपको प्योर बेस मिलेगा। इस वाले को टर्न करते ही इन दोनों को, ये तीन आपकी बेस के लिए है, यानी कि तीनों में, यानी कि मिड बेस और ये एक्स्ट्रा बेस, ये दोनों टर्न कर देते हैं इधर, पुल घुमा देते हैं। तो इसकी जो साउंड है वो बेस आपके स्पीकर को फाड़ के रख देगा। ऑल इन वन सर्किट बोल सकते हैं जो कि आप डीजे में यूज़ कर सकते हैं। पीडीएफ के लिए थोड़ा सा वेट करना होगा। पीडीएफ रेडी करते ही मैं इसकी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिला दूंगा लिंक। तो आप जो भी इसको डीआईवाई के लिए, डीआईवाई पर्पज़ के लिए ही यूज़ करें तो आप इसको बना सकते हैं। तो थोड़ी सी चलिए साउंड मैं सुना देता हूँ बनी रही वीडियो पे। यहाँ पे मैं यूज़ कर रहा हूँ ये बीडी बोर्ड, जो कि देख सकते हैं ब्लूटूथ 3.0 पे है। और इसकी वायरिंग अगर आप जाननी है, इसकी वायरिंग फुल्ली जाननी है तो आप मुझको कमेंट कर सकते हैं, मैं इसकी भी वीडियो सेपरेट बना दूंगा। वैसे कई लोगों ने इसकी वीडियो डाल भी रखा है। मैंने यहाँ पे एक ही चैनल यूज़ किया है अभी, तो ये देख सकते हैं एक ही चैनल अभी यूज़ हो रहा है। तो इसकी बैलेंस इसीलिए इधर करते ही कोई आपको साउंड सुनाई नहीं दे रहा है क्योंकि एक ही चैनल यूज़ हो रहा है।
फ्रेंड्स, इसकी साउंड आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए। इसकी पीडीएफ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, डाउनलोड कर सकते हैं, पर्सनल यूज़ के लिए बना सकते हैं। कुछ घंटों के अंदर इसकी पीडीएफ प्रोवाइड मैं कर दूंगा। और मैं यहाँ पे इसके लिए यूज़ कर रहा था इस एम्बिएंट एम्पलीफायर का। तो मिलता हूँ फ्रेंड्स अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और भी कई इंटरेस्टिंग सर्किट मैं लेके आऊँगा इस चैनल पे। अगर आप नए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट कीजिए, बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे नोटिफिकेशन को सेट कीजिए। और इसकी अगर आप कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो कमेंट कीजिए। और आप मुझको फॉलो भी कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे एडिशनल इन्फॉर्मेशन या फिर एडिशनल हेल्प के लिए। इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। तो मिलता हूँ फ्रेंड्स अगली वीडियो में। अगली वीडियो में एक और टोन कंट्रोल में लेके आऊँगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग। गुड बाय, टेक केयर।